वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। और आज है 26 जनवरी। तो आप सभी को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। जय हिंद। और अभी टाइम हो रहा है 9:39। तो अभी जस्ट उठा हूँ मैं। नाश्ता करेंगे, फिर आज का जो भी सीन है वो बताएंगे। आज मैं नहाने वाला हूँ नहीं, क्योंकि आज ठंड बहुत ज़्यादा है। कल नहाया था, 3 दिन बाद कल नहाया था। आज नहीं नहाऊंगा, कल नहाऊंगा। कल स्कूल जाऊंगा तो कल नहाऊंगा। तो अभी आज का जो भी सीन है वो बताएंगे। आज थोड़ा घूमने जाएंगे, 26 जनवरी है। थोड़ा घूमेंगे फिरेंगे दोस्तों के साथ, मस्ती वस्ती करेंगे और तो क्या। तो हम जब जाएंगे तब आपको बताएंगे। अभी हम फ़िलहाल नाश्ता करते हैं, उसके बाद थोड़ी देर हम शांति से टीवी देखेंगे। टीवी देखने के बाद हम घूमने जाएंगे, ठीक है। बाय। तो अभी बहुत ठंड लग रही है, इसलिए मैं कंबल के नीचे आ गया हूँ। और 12 बज चुकी है और मूवी आ रही है आज, सरदार उधम, टीवी पे चल रही है। ये रही वर्ल्ड टेलीविज़न प्रीमियर, सरदार उधम। आज 26 जनवरी, इसलिए एक जगह पे सरदार उधम आ रही है और एक ये उरी पिक्चर आ रही है विक्की कौशल की। मैंने इसकी ये एक ही मूवी देखी अभी तक, ये विक्की कौशल की है उरी, और दूसरी आज देख रहे हैं। बात यूँ है कि मतलब बहुत कम मूवी देखी इसकी मैंने, और इतना क्या बोले इसको यूँ, मतलब कैटरीना कैफ ले गया ये। क्या बोल सकते हैं, कैटरीना कैफ को ले गया। किसी ने सोची भी नहीं होगी ये ले जाएगा, ले गया। मूवी देखते अभी। तो हमारे ट्यूशन वाले सर कहीं गए हुए हैं, तो ट्यूशन के टाइम 1 घंटा है, तो हमने सोचा यहाँ पास में एक तालाब है, वहाँ जाके घुमाते हैं। तो आपको मोटर व्लॉग देखने मिलेगा। चलो चल डेडे, धीरे धीरे जा। मेरा भाई है यार। तो क्या हो गया? अरे वो आ रहा कि नहीं आ रहा है? पढ़ आ रहा है। घूम जाएगा या मक्का का घुस जाएगा तो क्या पता क्या हो जाएगा, मिलेगा भी नहीं है मक्का में। तो बैलेंस बिगड़ जाएगा, पाँव पर करूँ। इसको बटा ले, इसको बटी, इसको बटा। यस, फॉलो मी। देख हमने गाड़ी गियर चेंज कर। ये ऐसा बना हुआ है या बैठने का बना रहे? वो एक आंख से देखता है। यूं है। जय हिंद। यहाँ पे 26 में बनी ही नहीं। काका हुआ डालिए आपको। आज फिर से ऑफ रोडिंग हो रही है कच्चे रास्ते पे। यार बेटी थार हार होती तो अलग बात थी यार, एक पाँव में निकल जाते यार, डर लगे। थार का सपना है सर, रात को थार चला रहा हूँ सपने। सपने में थार आई। ए दीदी क्या बोल रहा, सपने में थार आई थी, थार थार चला रहा है। ये मुर्गा मत मार। ये चल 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 आजा आजा, चिकन बनेगा आज तो। आज नहीं खा सकते, आज क्या बार है? आज बुधवार है, मैं नहीं खाता। बुधवार को तो खा सकते हैं बेटी, गुरुवार मैं नहीं खाता। तो तू नहीं खाता, ये मेरे लिए भी डे रखा है। हाँ। यहाँ पे दूसरी स्टैच्यू ऑफ यूनिटी बन रही है, ये रही, जो बहुत बड़ी टंकी है। स्टैच्यू ऑफ यूनिटी नहीं है, ये टंकी है। ऐसा ही ये रही स्टैच्यू ऑफ यूनिटी दूसरी। और अभी हमको यहाँ इसके ऊपर जाना है, पहाड़ पर। यहाँ रख दे। ए ओ डीडी क्या बोल रहा? तेरे लिए पार्किंग लोड बना रहे। नहीं, इसके ऊपर जाना है, यहाँ से हम चलते हैं गाइस इसके ऊपर, आगे जाके आपको सीन से मिलेंगे। ये देख के
ये इसको वीडियो बनाना मैं एक दिन अपन राहुल नहीं हुआ रहेगा, आपको बच के रहना, पकड़ के रखना। तो सामने आ गया आपको। यार राहुल और हम आए थे सबसे पहले, तब तो गिरने वाले थे यहाँ से, तब ऐसा नहीं था। ये गाड़ी चढ़ जाती नहीं, गाड़ी आराम से पता नहीं था क्या यार। गाड़ी का एक वीडियो। अरे लेकिन आपके लिए हम गाड़ी को भी कुर्बान कर सकते हैं, कोई आवश्यकता डीडी ज्यादा होम में मत आ, लोग गालियां देंगे। गालियां नहीं, लाइक दो भाई। मोदी केवल बड़े काटा का पड़े कौन है? तुम्हारा कांग्रेस ही है राजस्थान का। देखो ये मोदी ने टोल की थी, पूरा तालाब भर गया। साले नहीं है, मोदी ने काम किया है, तुम गलत मत बोले। तो ये लोकेशन है अभी की। वोट पर मोदी। यस, अभी यूपी में चुनाव आ रहे हैं, बीजेपी को वोट दो। नहीं अपने आएंगे, मैं डिटेल दोगे वो। अपन वोट देंगे। वो 19 का है, वो 19 का, तो 18 का, मैं भी 18 का हूँ। तू का 19 का हो गया? 19 का चल रहा है। 19 मैं भी 18 का ही हूँ। 18 पूरा हो गया, 19 चल रहा है। चलो यहाँ संभल के उतरना पड़ेगा। ले तू फोटो वोटो बाद में खिंचाना, मेरे को उतरने दे, गिर जाऊंगा। नहीं गिरूंगा। चलो तीनों एक जैसे ही है। डीडी पतला है। अभी हम यहाँ से निकल रहे हैं, चलो फिर से बैठ जाओ। जान दे। होले होले जान दे, नहीं तो डोले डोले हो जाएंगे। तेरी मुर्गी मुर्गे की टंगड़ी पे किली थी यहाँ। ये धूल उड़ाएगा मामू तेरे। होले होले। ओ मेकअप खराब कर दिया। मेकअप खराब कर दिया, बेटी मुंडा धोया था। मैं तो आज नहाया भी नहीं हूँ। यहाँ पे अभी क्या उग रहे हैं? ये गेहूं है। हाँ गेहूं है, गेहूं उग रहे हैं। आप बोलो तो भिजवा दो अभी। आप बोलो तो भिजवा दो। और यहाँ मक्की उग रही है। यहाँ से ले, राइट ले ले। ए राइट ले। हमारा वापस जाने का रूट अलग है, हम दूसरे रास्ते से जाएंगे। ए आ कभी आओ तो सब। ये वापस आके जा रहा है। ये ए बाटे अभी एम्बुलेंस भिजवा रहा हूँ, रुक जा। बढ़ जा। और यहाँ पे एक राम राम लिखा हुआ है, मंदिर है। अरे नहीं, स्कूल है, स्कूल है। एडमेरो ठोक देंगे। कड़े हम आओ पहचान वाला था, इसलिए साला गालियाँ बिक दे फिर तो। खाली 0.30 मीटर। देखना बोकड़िया मार देगी। जनरेटर में मार देगी तो लाया हो जाएगी तेरे। फिर हमको बुलाएगा, भाई आ जाओ। ये बहुत शानदार। मेहरबान गदर खान। आओ है। मजे ले रहा बेटी, छोरे कुटेंगे। सरपंच साहब गए हमारे। भरा हुआ है। अबे ये रास्ता तो नहीं, वो नहीं है। ये बाटड़ी है गाड़ी। हाँ करा देगा अभी, यहाँ सिखा रहा है। यहाँ सीखने की गाड़ी जगह चश्मा पहन के सिखा रहा है वो भी। लाइसेंस तो बनवा पहले इसका। गाय और भैंसे आते हुए आराम से इधर। एडोडा जगह ही पीछे, एडोडा जगह। एक वो कहाँ बैठा हुआ है? यहाँ पे बंदरों में। क्या बात है बेटी। झूला, वो उसमें झूला बना के बैठे, पता, पेड़ के ऊपर। यहाँ डाल दो। कहाँ? अपन रहने थे वहाँ। सीधा सीधा। अरे आगे कहाँ निकल रहा है? तेरे को बोला नहीं पैसे देके पीछे रहे हो। पैसे दिए तेरे को पीछे रहने के, पता नहीं चल रहा है। मैं गाड़ी धीरे चलवाऊँ।
रोका रोका रोका। ओह महाराज आगे जा रहे हैं, आगे धीरे ले, धीरे कर, धीरे कर। पीछे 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 रहो, पीछे। पैसे दिए तुमको पीछे रहने के लिए। हाँ, पता नहीं चल रहा है। मारूंगा सारे को पकड़ के। बस ये कच्चा रास्ता खत्म हो गया। यहाँ से राइट ले, राइट ले, राइट ले, इधर ले। इसको बोला ड्राइविंग। तू कहाँ जा रहा था यू? क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, धीरे का ठुक जाएगा। चढ़े में तो घुस गया। आहिस्ता आहिस्ता ये बोल इसको। चढ़े में भरा है। मन का घुटने हैं यहाँ तो। बेटा साइड में रहो। मात्र 13 मिनट में घूम के आ गए। भाइयों ये रोड सीधा हमारे घर जाता है। घर जाता है। कितनी हो रही है एक टाइम बताता हूँ। नमस्ते सर। 4:16 हो रही है, कैमरे में दिख ही नहीं रहा है। 4:16 हो रही है, 16 मिनट में घूम के आ गए। बस मात्र इतना सस्ता टूर अपना ये वाला। तो क्या ये वाला मतलब कौन से टूर पे जाते हैं? तो दिखे भी नहीं अभी। ब्लैक ऑडी, ऑडी अल्ट्रा ऑडी। चलो अब डीडी के घर जाते हैं। बैठते और पानी पिएंगे। बैठते हैं, सर तो है नहीं, क्या करेंगे, थोड़ी देर बातचीत करेंगे फिर घर जाएंगे। तो अभी डीडी ने बोला है कि इसके पास 30 रुपये हैं और देवराज के पास 10 रुपये, 40 रुपये। हम 3 जने हैं तो अभी हम पानी पूरी खाने जा रहे हैं। पानी पूरी गोलगप्पा, साथ में प्याज फ्री। साथ में प्याज फ्री, नमक भी फ्री, आलू भी फ्री, एक दोना देगा वो भी फ्री। एक दोना देगा वो भी फ्री। डुंगरा संपर्क करे पानी पूरी खाना। डुंगरा संपर्क करे जनता पानी पूरी सेंटर। तेरे को हॉर्न मार रहे थे तो सुने तो के। ये हमारा डुंगरा का तालाब है और हमारे माता रानी का मंदिर है और ये हमारे महादेव मंदिर है। उसके आगे गणेश मंदिर है और जो वाइट कलर का दिख रहा है वो यहाँ का मस्जिद है। गाड़ी ऊपर ही खड़ी कर, अभी नीचे कौन जाएगा। गाड़ी यहाँ ऊपर खड़ी कर दे। पानी पूरी खाने जा रहे हैं। घर आ चुके हैं, ट्यूशन पढ़ के उसके बाद थोड़ी मस्ती वस्ती करी और अब इस व्लॉग को यहीं एंड करते हैं। आई होप आपको ये व्लॉग अच्छा लगा होगा। तो व्लॉग अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, वीडियो को फैला दो और सबसे मेन सब्सक्राइब कीजिए।